हेलो एवरीवन, स्वागत है तुहाडा साडे यूट्यूब चैनल पैरी स्टडी ऑनलाइन ते। अज आपां कवर करन जा रहे हैं पंजाब बोर्ड। जिवें कि तुहानू पता है, नवां सिलेबस आया है, कुछ नवे चैप्टर आए हैं जिन्हां दे बारे आपां ऑलरेडी दस चुके हैं कि कहड़ा चैप्टर किन्ने मार्क्स का है। जेकर तुसीं ओह वीडियो नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स दे विच ओह वीडियो दा लिंक है, उत्थों तुसीं देख सकदे हो। अज आपां कवर करन जा रहे हैं सैंपल पेपर, पंजाब बोर्ड दा जो सैंपल पेपर है 10th क्लास दे लिए, वो किस तरह का होएगा, किन्ने क्वेश्चन होणगे, आपां उस दे बारे की है। एक क्वेश्चन एक पेपर बनाया आपां। जेकर तुसीं इहदी पीडीएफ चाहुंदे हो तां साडी ऐप दे उपरों डाउनलोड कर सकदे हो। साडी ऐप दा लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स दे विच है, उत्थों तुसीं के जाके पेपर दी पीडीएफ डाउनलोड कर सकदे हो। तां आपां स्टार्ट करन लग्गे आं अपने पेपर दे विच, जिंदे विच टोटल 40 मार्क्स दा पेपर है। 90 मिनट दा अपने कोल टाइम होएगा, इह चीज़ ध्यान रखनी है। 40 नंबर दा पेपर है ते 90 मिनट दा आएगा, जिवें सीबीएसई ने किया सेम ही पंजाब बोर्ड ने लॉन्च किया पेपर। हजे उन्होंने सैंपल पेपर जो ऑफिशियली है वो नहीं लॉन्च किया, तो आप एक सैंपल पेपर बनाया, हो सकता है इन कोई क्वेश्चन इंपोर्टेंट हो एग्जाम के आ जाए। तो वीडियो पूरा देखियो तो सारे क्वेश्चन चंगी तरह समझने की कोशिश करियो। तो आप स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन तो। पहला क्वेश्चन कह रहा है गुणनखंड रुख पूरा करो, गुणनखंड रुख पूरा करो। 16 2-2 4 दो ते दो आ गया। हुण देखो 16 नूं जे मैं दो नाल भाग करां तां किन्ना बनता है, 8 बनता है। तो देखो अपने कोल ऑप्शन कहड़ा आ गया, पहला ही ऑप्शन आ गया ना, ठीक है। आंसर की आ गया, 8 आ गया। सौखे सौखे क्वेश्चन आउणगे, टेंशन लैण की जरूरत नहीं है, क्योंकि बिल्कुल सौखा पेपर आएगा। 40 MCQ, MCQ करने थोड़े आसान भी है, पर जिहड़ा टॉपर बच्चा उहनूं करने थोड़े जे टफ लगदे आ, क्योंकि जे एक गलत हो गया तां की है प्रॉब्लम आ जाती है। ओके, उस तो बाद क्वेश्चन नंबर दो है, संख्यावां 64 ਅਤੇ 96 ਦਾ ਮੰਮਾ ਸੱਸਾ ਵਾਵਾ ਪਤਾ ਕਰੋ। 64 ਤੇ 96 ਦਾ ਮੰਮਾ ਸੱਸਾ ਵਾਵਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਦੇਖੋ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੀ ਆਏਗਾ, 32 ਆਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਆਪਾਂ 32 ਨੂੰ 64 ਨਾਲ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸੋਰੀ 64 ਨੂੰ 32 ਨਾਲ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ 2 ਆ ਜਾਏਗਾ, 96 ਨੂੰ 32 ਨਾਲ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ 3 ਆ ਜਾਏਗਾ। ਸੋ ਆਪਣਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ? 32 ਆ ਗਿਆ। ਬਾਕੀ ਕਰਨਾ ਕਿਵੇਂ ਆ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ। 64 ਨੂੰ ਕੀ ਲਿਖੋਗੇ? 2 ਗੁਣਾ 2 ਗੁਣਾ 2 ਗੁਣਾ 2, ਠੀਕ ਹੈ, 6 ਵਾਰ ਲਿਖੋਗੇ। ਤੇ 96 ਨੂੰ ਕੀ ਲਿਖੋਗੇ? 5 ਨੂੰ 2 ਵਾਰ ਲਿਖੋਗੇ, ਸੋਰੀ 2 ਨੂੰ 5 ਵਾਰ ਲਿਖੋਗੇ, ਤੇ 3 ਨੂੰ ਕੀ ਲਿਖੋਗੇ? 1 ਵਾਰ ਲਿਖੋਗੇ। ਓਕੇ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮੰਮਾ ਸੱਸਾ ਵਾਵਾ ਕਿੰਨਾ ਆ ਜਾਏਗਾ? 32 ਆ ਜਾਏਗਾ। ਸੰਖਿਆਵਾਂ 3 ਅਤੇ 4 ਦਾ ਲੱਲਾ ਸੱਸਾ ਵਾਵਾ, 3 ਅਤੇ 4 ਦਾ ਲੱਲਾ ਸੱਸਾ ਵਾਵਾ ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ? 12 ਆ ਗਿਆ। ਦੋ ਲਗਾਤਾਰ ਸੰਖਿਆ ਅਭਾਜ ਸੰਖਿਆਵਾਂ ਦਾ ਮੰਮਾ ਸੱਸਾ ਵਾਵਾ, ਦੇਖੋ ਅਭਾਜ ਸੰਖਿਆਵਾਂ ਹੈ, ਅਭਾਜ ਸੰਖਿਆਵਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਵੀ ਕਾਮਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਦੋ ਸੰਖਿਆਵਾਂ ਦੋਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਵੀ ਕਾਮਨ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ? 1। ਅਭਾਜ ਸੰਖਿਆ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਉਹ ਸੰਖਿਆ ਜਿਹਦੇ ਪੂਰੇ ਪੂਰੇ ਦੋ ਗੁਣਨਖੰਡ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਜੇਕਰ ਦੋ ਅਭਾਜ ਸੰਖਿਆਵਾਂ ਹੈ, ਦੋਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਵੀ ਸਾਂਝਾ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ, ਮਤਲਬ ਮੰਮਾ ਸੱਸਾ ਵਾਵਾ ਕੀ ਆਏਗਾ? 1 ਆਏਗਾ। ਓਕੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਅਗਲਾ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, 17/8 ਦਾ ਦਸ਼ਮਲਵ ਪ੍ਰਸਾਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਏਗਾ? ਇਹ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਹੋਏਗਾ ਸ਼ਾਂਤ, ਕਿਉਂਕਿ 8 ਕੀ ਹੁੰਦਾ? 2 × 2 × 2। ਜੇਕਰ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਥੱਲੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਜਾਂ ਤਾਂ 2 ਹੈ ਜਾਂ 5 ਹੈ ਜਾਂ ਦੋਵੇਂ ਆ, ਉਹ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਸ਼ਾਂਤ ਹੁੰਦਾ, ਬਾਕੀ ਕੀ ਹੁੰਦੇ? ਅਸ਼ਾਂਤ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਓਕੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਹੜਾ ਰੇਖੀ ਬਹੁਪਦ ਹੈ? ਰੇਖੀ ਬਹੁਪਦ ਕਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ? ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਡਿਗਰੀ 1 ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੀ ਆ ਗਿਆ? ਆਨਸਰ ਆ ਗਿਆ, ਜਿਹਦੀ ਘਾਤ 1 ਹੈ ਉਹ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਰੇਖੀ ਬਹੁਪਦ ਹੁੰਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ। 3 ਘਾਤੀ ਬਹੁਪਦ ਦੀਆਂ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕਿੰਨੀਆਂ ਸਿਫਰਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ? 3 ਘਾਤੀ ਹੈ ਤਾਂ ਸਿਫਰਾਂ ਵੀ ਕਿੰਨੀਆਂ ਆਉਣਗੀਆਂ? 3 ਆਉਣਗੀਆਂ, ਠੀਕ ਹੈ। 2 ਘਾਤੀ ਬਹੁਪਦ AX² + BX + C ਲਈ ਸਿਫਰਾਂ ਦਾ ਜੋੜ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਦੇਖੋ ਸਿਫਰਾਂ ਦਾ ਜੋੜ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? -B/A ਹੁੰਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਆਨਸਰ ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ? -B/A। ਉਸ ਤੋਂ ਅਗਲਾ ਕੁਐਸਚਨ, ਕੁਐਸਚਨ ਨੰਬਰ 9, 2 ਘਾਤੀ ਬਹੁਪਦ ਦੇ ਸਿਫਰ ਦੱਸੋ। ਦੇਖੋ 2 ਘਾਤੀ ਬਹੁਪਦ ਦੇ ਸਿਫਰ ਕੀ ਹੈ? ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਪਲੱਸ ਹੈ, ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸਿਫਰ ਹੋਣਗੇ ਉਹ ਦੋਵੇਂ ਕੀ ਹੋਣਗੇ? ਮਾਈਨਸ ਮਾਈਨਸ ਵਾਲੇ ਹੋਣਗੇ। ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਕਿਹੜਾ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋਵੇਂ ਸਿਫਰ ਮਾਈਨਸ ਮਾਈਨਸ ਵਾਲੇ ਹੈ? ਸੀ ਆ ਗਿਆ, ਇਹ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੀ ਆ ਗਿਆ? ਆਨਸਰ ਤੁਸੀਂ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ, ਜੇਕਰ ਤਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋਵੇਂ ਪਲੱਸ ਹੈ ਤਾਂ ਸਿਫਰ ਕੀ ਆਉਣਗੇ? ਦੋਵੇਂ ਮਾਈਨਸ ਮਾਈਨਸ ਆਉਣਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਅਗਲਾ ਕੁਐਸਚਨ, ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਆਲੇਖ ਵਿੱਚ ਸਿਫਰਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਪੁਆਇੰਟ ਤੇ ਐਕਸ ਐਕਸਿਸ ਨੂੰ ਕੱਟ ਕਰ ਰਿਹਾ? 2 ਪੁਆਇੰਟ ਤੇ, ਤਾਂ ਸਿਫਰਾਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਆ ਗਈਆਂ? 2 ਆ ਗਈਆਂ। ਕਦੋਂ ਰੇਖੀ ਸਮੀਕਰਨ ਦੇ ਜੋੜੇ ਦੇ ਅਨੰਤ ਹੱਲ ਹੁੰਦੇ ਹਨ? ਅਨੰਤ ਕਦੋਂ ਹੈ? ਜਦੋਂ ਤਿੰਨੇ ਆਪਸ 'ਚ ਬਰਾਬਰ ਹੈ, ਮਤਲਬ A1/A2 = B1/B2 = C1/C2। ਤਾਂ ਇਹ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੀ ਆ ਗਿਆ? ਸੀ ਆ ਗਿਆ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਅਗਲਾ ਕੁਐਸਚਨ, ਹੇਠ ਲਿਖਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜਾ 7x - 3y = 11 ਦਾ ਹੱਲ ਹੋਏਗਾ? ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰੋਗੇ? ਐਕਸ ਦਾ ਮੁੱਲ ਭਰੋਗੇ ਤੇ ਵਾਈ ਦਾ ਮੁੱਲ ਭਰੋਗੇ। ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਐਕਸ ਦਾ ਮੁੱਲ 2 ਭਰਦੇ ਹੋ, 7 × 2, ਤੇ ਵਾਈ ਦਾ ਮੁੱਲ 1 ਭਰਦੇ ਹੋ, ਤਾਂ ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ? 14 - 3 = ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ? 11। ਸੋ ਆਪਣਾ ਸਹੀ ਆਨਸਰ ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ? A ਆ ਗਿਆ, ਠੀਕ ਹੈ।
उस तो अगला क्वेश्चन 13वां, जेकर दिते गए रेखीय समीकरण दे जोड़े दे अनंत हल होण तां सी दा मुल पता करो, तां की करोगे? अनंत वाला की हुंदा अपने कोल, आपां हुणे पढ़िया सी बाय छे आ गया, माइनस एक बाय माइनस दो आ गया, जेनू सोल्व करोगे, चलो अगला भी लिख लो, दो बाय चार आ गया। जेकर इन्हां दोवां नू सोल्व करोगे सी दा मुल कितना आ जाएगा? 3 आ जाएगा। ओके, ए वन बाय ए टू बराबर बी वन बाय बी टू बराबर की आ गया सी वन बाय सी टू। उस तो बाद 5 साल पहला ए की उम्र बी की उम्र का 3 गुणा सी, 10 साल बाद ए की उम्र बी की उम्र का 2 गुणा होगा, ए ते बी की मौजूदा उम्र दसो। देखो आप सिर्फ ऑप्शन देख के आंसर दस सकते हैं, किमें दसांगे? देखो ये तो छोटा है, ये वड्डा, पहला आंसर तो पॉसीबल नहीं है। दूजा देखो, पंजाब वाला ते भी वाला, कहिंदा 5 साल पहला, पंजाब वाले की उम्र 5 साल पहला किन्नी सी? 45, ते भी वाले की किन्नी सी? 15। सो 15 ती ये किन्ना हुंदा? 45 हुंदा। एक कंडीशन तो सही आ गई, दूजी कंडीशन चेक करो, पंजाब वाले की उम्र 10 सालों बाद किन्नी होगी? 60, ते भी वाले की किन्नी होगी? 30। सो 30 दूनी किन्ना हुंदा? 60, मतलब दोवें कंडीशन सही है। सो सही उत्तर की आ गया? बी आ गया। जेकर तुहानू सोल्व करना नहीं आता तो सिर्फ ऑप्शन चेक कर सकते हो तुसी, ठीक है? 5 साल पहला कर सकते हो, फिर 10 साल बाद कर सकते हो, जेकर तो कंडीशन दे विच 3 गुणा ते 2 गुणा बन गया, मतलब अपना आंसर की है? सही है। ओके, उस तो बाद क्वेश्चन नंबर 15, एक्स की कीमत समीकरण एक्स माइनस वाई, एक्स प्लस वाई बराबर 14, एक्स माइनस वाई बराबर 4, एक्स की कीमत दसनी है, तुसी की करोगे? एलीमिनेशन ला दोगे, ठीक है, विलोपन विधि जिन्हों पंजाबी च कहिंदे आ, ते अपने कोल की आ गया वाई नाल वाई कट्टा गया, एक्स ते एक्स, 2x बराबर 18, ते एक्स का मुल कितना आ गया? 9 आ गया, ठीक है। उस तो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16, एक चक्कर दे बारी बिंदु तो किन्नियां स्पर्श रेखावां खिंचियां जा सकदियां? बारी बिंदु तो ता दो स्पर्श रेखावां खिंचियां जा सकदियां, ठीक है, चक्कर दे उपर। जेकर टी पी अते टी क्यू केंद्र ओ वाले चक्कर ते दो स्पर्श रेखावां विच इस तरह हन कि पी ओ क्यू बराबर 120 है, तो पी टी क्यू का मुल की होगा? हुण देखो किवें करोगे इहनूं, 120 है, ये 90 आ, ये 90 आ, ये मुल पता करना है। सो 90 प्लस 90 180, 180 ते 120 कितना हो गया? 300। सो 360 विचों 300 माइनस कर लो, ठीक है, सो आंसर कितना आ गया? 60 आ गया। 360 क्यों आया? क्योंकि एक चतुर्भुज बनती है, चतुर्भुज के चारा कोणों का जोड़ कितना होंगे? 360 होंगे। ओके, एक बिंदु ए तो चक्कर ते, चक्कर दे केंद्र तो 5 सेंटीमीटर दूरी ते है, चक्कर ते स्पर्श रेखावां दी लंबाई 4 सेंटीमीटर है, चक्कर दा अर्ध व्यास पता करो, कुछ इस तरह का बनेगा अपने कोल डायग्राम। ये चक्कर हो गया, ये बिंदु तो स्पर्श रेखा हो गई है, केंद्र दी दूरी हो गई, अर्ध व्यास हो गया, ये 5 है, ये 4 है, ये कितना आ जाएगा अपने कोल? 3 आ जाएगा। पाइथागोरस थ्योरम की वरतों करके तुसी इहनू की है पता कर सकते हो, क्योंकि ये एंगल कितना हुंदा? 90 डिग्री हुंदा, ठीक है। उस तो अगला क्वेश्चन, दो समकेंद्री चक्करां दे अर्ध व्यास 5 सेंटीमीटर ते 3 सेंटीमीटर हन, वड्डे चक्कर दी उस जीवा दी लंबाई पता करो जो छोटे चक्कर नूं स्पर्श करदी है। हुण देखो इहदा की बनेगा डायग्राम, आ छोटा चक्कर हो गया, आ वड्डा चक्कर हो गया, आ स्पर्श रेखा होगी, ठीक है, छोटे लिए स्पर्श रेखा है, वड्डे लिए की अपने कोल जीव है, आ 3 है, आ 5 है, पहला तुसीं आ पता करोगे 4, ये भी 4, 4 ते 4 कितना हो गया अपने कोल? 8 हो गया, ठीक है, पाइथागोरस इन भी लगेगी, ठीक है। उस तो बाद साइन 2b बराबर 2 sin b, तो इनका सीधा ही आंसर है 0, क्योंकि 0 ते दोवें की होंगे? बराबर होंगे, ठीक है। उस तो अगे, जेकर त्रिभुज ए बी सी दे अंदरले कोण ए बी सी होन तां कॉस ए कॉस बी प्लस सी किस दे बराबर होएगा? हुण देखो कॉस का कंप्लीमेंट्री केड़ा हुंदा, पूरक केड़ा हुंदा? साइन, इत्थे बी प्लस सी है तो उत्थे की आ जाएगा? साइन ए बटा 2 आ जाएगा, ठीक है। उस तो अगला क्वेश्चन, 9 secant square माइनस 9 tan square, तां फॉर्मूला की होंगे? 9 into 1, तां आंसर कितना आ गया? 9, क्योंकि secant square माइनस 10 square कितना होंगे? 1 होंगे, 9 पहला आप सांझा कढ़ांगे, ब्रैकेट के विच 1 बच गया, सो गुणा करके कितना आ गया? 9 आ गया, ठीक है। उस तो अगला क्वेश्चन, 1 plus tan square बटा 1 plus cot square, 1 का बराबर होंगे 10 square के बराबर होंगे, cos 60 का मुल कितना होंगे? कॉस 60 का मुल होंगे 1/2 होंगे। ओके, उस तो अगला क्वेश्चन, टैन सी का मुल पता करना है, कोई त्रिभुज है अपने कोल समकोण त्रिभुज, इस तरह कोण बी की है 90 डिग्री है, ये ए हो गया अपने कोल, ये बी हो गया, ये सी हो गया, ये 24 है, ये अपने कोल की है 7 है,
सो आ एंगल पता करना है, इन लिए आ की हो गया लंब, ए की हो गया अपने को आधार हो गया, ठीक है। सो अपने को आ गया 24/7, क्योंकि टैन की होंगे लंब बटा आधार होंगे। सो बी आंसर की आ गया, सही आ गया। ओके, उस तो अगला क्वेश्चन, अर्ध चक्कर का घेरा की होंगे, अर्ध चक्कर का घेरा होंगे पाई आर प्लस 2R, ठीक है। अर्ध चक्कर का घेरा की होंगे पाई आर प्लस 2R। उस तो अगला क्वेश्चन, उस चक्कर का क्षेत्रफल पता करो जिस नूं 10 सेंटीमीटर भुजा वाले चक्कर दे विच बनाया गया, ठीक है। उस चक्कर का क्षेत्रफल पता करो जिस नूं 10 सेंटीमीटर भुजा वाले इतने होना सी वर्ग, इतने की आना सी वर्ग आना सी, ठीक है। तो आप एक वर्ग है, वर्ग दे विच एक चक्कर बनाया आप, ये 10 है, अर्ध व्यास कितना हो गया 5। हुण चक्कर का क्षेत्रफल की होंगे पाई आर स्केयर, आर कितना आ गया 5, 5 का स्केयर 25, तो 25 पाई अपने को की आ गया आंसर आ गया। थोड़ी जी मिस्टेक हो गई, इतने वर्ग लिखना सी। उस चक्कर का व्यास जिसका क्षेत्रफल दो चक्करां जिन्हां का अर्ध व्यास क्रमवार 7 अते 24 है, चक्करां दे क्षेत्रफल दे जोड़ दे बराबर होवे तां कितना होएगा। हुण 7 का स्केयर करिए 49, 24 का स्केयर करिए 576, टोटल हो गया 625। 625 का रूट कितना होंदा है 25, तो सही उत्तर कितना आ गया 25 आ गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन, 6 सेंटीमीटर अर्ध चक्कर वाले, अर्ध चक 6 सेंटीमीटर अर्ध व्यास वाले एक चक्कर दे एक अर्ध व्यासी खंड का क्षेत्रफल पता करो जिसका कोण 60 डिग्री है। हुण अर्ध व्यासी खंड का क्षेत्रफल कितना होंगे अपने को, फॉर्मूला की है थीटा बाय 360 नाल की होंगे पाई आर स्केयर, सॉल्व करके कितना आ जाएगा 132/7 आ जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन की आ गया अपने को, एक्स धुरे तो बिंदु पी किन्नी दूरी ते, एक्स धुरा मतलब इस तरह आप बनावेंगे, अपने को बिंदु आ गया पी एक, इधर आ गया दो, एक दो ते की आ गया 3, आ दूरी पता करनी है। आप पहले इधर नू जावे फिर देखो एक्स धुरे ते ओनली किन्ने जंप करने पे 3, तो आंसर किन्ना आ गया 3 आ गया। जेकर एक्स धुरे तो पूछया तो वाई वाला मुल होएगा, वाई तो पूछया तो एक्स वाला मुल होएगा। ओके, मूल बिंदु के निर्देश अंक की हैं, मूल बिंदु के निर्देश अंक 0 ते 0 है। जेकर 3 बिंदु समरेखी हो तो खेत्रफल किन्ना होएगा, खेत्रफल होएगा 0, क्योंकि एक ही लाइन के उपर 3 बिंदु है, उन्हों का खेत्रफल किन्ना होंगे 0 होंगे। मूल बिंदु तो दूरी पता करनी है, दूरी सूत्र लगा लियो, दूरी सूत्र लगा के आंसर कितना आ जाएगा 20 आ जाएगा, ठीक है। उस तो अगला क्वेश्चन, बिंदुआ 2 -2 8 बिंदुआ -6 -4 नू मिलाउन वाले रेखाखंड का मध्य बिंदु, मध्य बिंदु किवें आएगा अपने को -4 ते 2 आ जाएगा, ठीक है। मध्य बिंदु फॉर्मूला ला लो, x1 + x2/2 सेम y1 + y2/2 की आ गया 2 आ गया, ठीक है। उस तो अगला क्वेश्चन, घटना ई अते घटना ई नहीं दे संभावना की होएगी, ए की होएगा अपने को 1 होएगा। हेठ लिखिया विचों केड़ा किसी घटना की संभावना नहीं हो सकती, संभावना माइनस च नहीं होंगी, सो बी आ गया अपने को। असंभव घटना की संभावना, असंभव जिहड़ा हो ही नहीं सकता कितना आ गया 0 आ गया। उस तो अगला क्वेश्चन, जेकर पीई 0.992 है तो पीई नहीं कितना होएगा, 1 विचों माइनस कर लो कितना आ गया अपने को डी आंसर आ गया, ठीक है। उस तो अगे हेठ लिखिया विचों सही चुनो, संभावना की होंगी है 0 के बराबर या 0 तो वड्डी, 1 तो की होंगी है छोटी या 1 के बराबर होंगी है, तो सही आंसर कितना आ गया सी आ गया। सारे इको जने ध्यान रखियो, सॉरी सी नहीं बी आ गया, मैं भी गलत कर गया, आंसर की आ गया अपने को बी आ गया, ठीक है। दोवां पासे ज लगे हुण, ठीक है। उस तो अगे सोसाइटी शब्द है वावल दे आउण दी संभावना, वावल कहड़ा हुंदा है, ओ हुंदा है, ओ आ गया, आई आ गया ते ई आ गया, 3 वावल है, 3/2 आ गया 7। सो राइट आंसर किन्ना आ गया 3/7 आ गया, ठीक है। तो यह सी अपने को एक सैंपल पेपर, जेकर तुसी इहदी पीडीएफ चाहते हो तो तुसी साडी ऐप के उपरों इनू डाउनलोड कर सकते हो। ओके, थैंक यू वेरी मच।